बसमिल वरि वक् दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सारे खरीय से होंगे मैं मोहम्मद इसमायल आपको अपने चैनल के अंदर खुश आमदीद कहता हूँ सबसे पहले मेरी अल्लाह रब्ल की दा दुआ है कि पूरी दुनिया के अंदर जितने बसने वाले इंसान हैं अगर कोई परेशान है तो अल्लाह ताली उनकी परेशानी को दूर फरमाए बीमारों को कामिल और मुकम्मल सेहत अता फरमाए और जो आपके हक़ के अंदर बेहतर हो खुदा ताल सबको अता फ़रमाए दोस्तों आज आज की इस वीडियो के अंदर मैं एक बेहतरीन किस्म का मुरक्कब आप दोस्तों के साथ शेयर करने वाला हूं और ये जो मिक्सचर मैं आपको बताने वाला हूं ये इंतहाई मुजरब नुस्खा है बहुत सारे लोगों ने अल्लाह के फजल व करम से इस नुस्खे को इस्तेमाल किया है और इससे फ़ायदा उठाया है जब फीडबैक मेरे पास आया तो मैंने यह नुस्खा आप दोस्तों के साथ शेयर करने का फ़ैसला किया है तो इस नुस्ख़े को वो लोग इस्तेमाल करें जिनके उजलात के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी पैदा हो गई जब वो चलते हैं तो उनका सांस फूलना शुरू हो जाता है जिसम के अंदर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी और लागरी है और ऐसे तमाम दोस्त जिनके जिसम के अंदर गैस बहुत ज़्यादा बनती है यानी खाती पीते ठीक हैं लेकिन जिसम के अंदर उनकी जो खुराक है वो सही तरीके से हज़म नहीं हो पाती या जब वो खाते हैं तो गैस पैदा होती है गैस दिल की तरफ चढ़ती है वो समझते हैं कि खुदा न खास्ता कोई दिल का मसला हो गया दिल का प्रॉब्लम बन गया अब थोड़ी सी गैस ऊपर चढ़ती है तो सर की तरफ आती है फिर सर के मसाइल, सर चकराना शुरू हो जाता है सर में दर्द शुरू हो जाता है तरह तरह के वसाविस ख्याल दिल के अंदर पैदा होते हैं तो इन तमाम के तमाम मसाइल से अगर आप मुकम्मल तौर पर छुटकारा हासिल करना चाहते हैं यानी मेदे के सारे मसायल वो भी अल्लाह के फतल से इस नुस्खे से मुकम्मल तौर पर हल हो जाएंगे गैस का मसला हल हो जाएगा जिनको कब्ज़ का मसला हो रात को आपने यह नुस्खा इस्तेमाल करना है सुबह इजाबत से बिल्कुल तसली के साथ वफारे होंगे जिसम के अंदर गैस नहीं बनेगी और साथ में उजलात की कमज़ोरी का मसला पट्ठों की कमज़ोरी का मसला या सही तरीके से अपनी बीवी के हकूक को, को अदा न कर सकते हों उस पर कादिर ना हो तो वह सारे के सारे दोस्त इस मुजरब नुस्खे को बनाकर इस्तेमाल करें मेरी अल्लाह का हुआ तो इन शाल चंदिन उसको इस्तेमाल करने के बाद आपकी मसाइल मुकम्मल तौर पर हल हो जाएंगी दोस्तों शिफ़ा अल्लाह रबुल्ज़त की जात ने अपने हाथ के अंदर रखी है इंसान का काम है उसको अच्छी चीज़ बताना आप लोगों के साथ अच्छी चीज़ को मैं शेयर करता हूँ और उन चीज़ों को शेयर करता हूँ जिनका फीडबैक बहुत अच्छा हो जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँच चुका हो मेरे हाथ के अंदर शिफा नहीं है शिफा अल्लाह इज़्ज़त की जात ने अपने हाथ के अंदर रखी है हम अच्छी चीज़ें आपको बताते हैं शिफा मिनजान बिल्ल है कुछ ना कुछ सदका करके फिर उसके बाद इस नुस्खे को बनाकर इस्तेमाल करें अल्लाह पाक ज़रूर अपना फजल फरमाएंगे नुस्खा बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे दूसरे यूट्यूब चैनल का लिंक मौजूद है फेसबुक के लिंक मौजूद हैं तो आप वहाँ पर जाकर हमें ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप खालस रोन बलसान जंगली शहद जाफ़रान सलाजीत असमत सुरमा या किसी भी किस्म की दीगर अद्वियात मंगवाना चाहें मेदे का मसला है तेजाबियत या अलसर का मसला है दिल के अमराज हैं या जनाना और मरदाना आपको किसी किस्म का मसला है आपने मशवरा लेना हो नुस्खा पूछना हो या दवा मंगवानी हो मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज करेंगे मुझे जैसे ही वक्त मिलेगा मैं इन शाला तैयार जल्द अज जल्द आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा दोस्तों नुस्खा थोड़ा मेहनत तलब है अगर खुद ना बना सके पिनसारी से बनवा लें पिनसारी से भी न बनवा सकें तो करीबी किसी मालिद से बनवा लें अगर वहाँ से भी आप न बनवा सकें या आप बनाना ना चाहें तो हमारे पास भी तैयार मौजूद होता है मुकम्मल अज्जा के साथ जो मैं नुस्खा बताता हूँ हमारे पास तैयार मौजूद होता है मुकम्मल अज्जा के साथ बाद लोग उसमें इफ़ादियत को बढ़ाने के लिए चंद अज़ा मशवरे के साथ बढ़ा देते हैं तो वो भी बढ़ा सकते हैं और ये जो नुस्खा मैं आपको बताने लगा हूँ तैयार शुदा हमारे पास भी मौजूद है अगर दोस्त मंगवाना चाहें तो वाट्सअप पर रब्ता कर सकते हैं भी सुन लीजिए सबसे पहले आपने जाफ़रान को अर के गुलाब के अंदर खरल करना है जैसे मैं अक्सर वीडियोज़ के अंदर बताता हूँ ज़ाफ़रान को अर के गुलाब के अंदर आपने खरल करना है कम अज़ कम एक तोला ज़़रान हो और अर के गुलाब के अंदर अच्छे तरीके से उसकी रगड़ाई करके आपने उसको तैयार करना है नंबर दो मस्तगी रूमी यह आपने दो तोला लेनी है और दो तोला लेकर आपने देसी घी के अंदर उसको भूनना है देसी घी ना मिले तो आम घी के अंदर वो अच्छी तरीके से उसको बिरियाँ कर सकते हैं भून सकते हैं तीसरी चीज़ आपने जुन बेदस्तर लेनी है उसको दूध से सिलाया करके रुब की शक्ल में तैयार करना है जुन बेदस्तर को रुब की शक्ल में उसकी रगड़ाई करके थोड़ा सा दूध डालकर जैसे थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा हो जाए उसकी इस तरीके से रगड़ाई करेंगे थोड़ा गाढ़ापन उसके अंदर आ जाए तो ये एक रूब सा तैयार हो जाएगा ये आपने तैयार करना है त्रिपला बग़ैर गुठली के सफूफ हो एक सौ पच्चीस ग्राम और शहद खालिश चार सौ पचास ग्राम ये सारी चीज़ें आपने इसको मिक्स करके अच्छे तरीके से हिलाकर मिक्स कर लेना है तो ये आपकी माजून बन जाएगी इसको किसी बर्तन के अंदर जार के अंदर महफूज कर लें और रात सोने से पहले एक बड़ा चम्मच आपने नीम गर्म दूध के साथ लेना है लगातार इसको तीस से चालीस दिन इस्तेमाल करें मेरे अल्लाह का फजल हुआ तो इन श्ल कब़ का मसला गैस का मसला तेजाबीत का मसला उफहारे का मसला उजलात की कमज़ोरी का मसला जिसमानी कमज़ोरी मरदाना कमज़ोरी का मसला ये सारे के सारे मसायल भी ही तला मुकम्मल तौर पर हल हो जाएँगे दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो उम्मीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें कल एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इजाजत दीजिए शुक्रिया असलकम व वरक